तो गाइस आज हम देखने वाले हैं हम लोहा सीमेंट बजरी रेत बेच के कितना पैसा कमा सकते हैं हम एक दिन का। पिछली वीडियो तो आपने देखी, आज हम देखेंगे हम इस रेत बजरी को बेच के कितना पैसा कमा सकते हैं। सुबह उठते ही एक बुकिंग आ गई दूसरे गांव की, तो वहां पे मुझे रेता और सीमेंट लेके जाना था, तो वो मैं लेके जा रहा हूँ। वो रेत उतारने के बाद एक बंदे लोहा जाना था, उसके यहाँ लिंटर पड़ रहा था, तो मैंने लिंटर के लिए लोहा रखवाया और मैंने खुद नहीं रखवाया, किसी मजदूर से ना रखवाया, क्योंकि उसको फिर रखने का चार्ज देना, लेबर का चार्ज देना। 2-3 फेरे और उतार के शाम तक आते आते मेरी हालत कुछ ऐसी हो गई थी। ये लास्ट का फेरा था, वो भी बहुत दूर का था अपने यहाँ से, और ये बुकिंग पहुंचा के मैं फिर घर पे आ गया। और सुबह से काम करने के पापा ने मुझे 1 रुपया भी नहीं दिया और बोल दिया कि सब कुछ तेरा ही तो है। मेरे साथ बोलो जय सिया राम।